नमस्कार दोस्तों, मेरे मोटरसाइकिल में जो कि कन्वर्ट किया गया था पेट्रोल से इलेक्ट्रिक में, उसमें 2000 वाट की मोटर लगी थी YF ब्रांड की। तो उस मोटर में से टक टक की आवाज़ फालतू आ रही थी, बहुत ही बुरी आवाज़ आ रही थी। और बाइक में जो हब मोटर है उसमें जान भी नहीं थी। इस प्रॉब्लम को मैंने कैसे हल किया, वही आपके साथ में अपना एक्सपीरियंस आज साझा करने जा रहा हूँ। पहले आप ये वीडियो देखिए जो मेरे को प्रॉब्लम आई। तो दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम थी, हब मोटर में से आवाज़ आ रही थी, उसका रियल कारण क्या था। हमारी एक फेज़ वायर, जो पीली वाली वायर है, यहाँ पे पीला दिखाई दे रहा है बट असल में ये नीली वायर आ रही है। इसको ध्यान से देखिए, ये जो नीली वायर आ रही है ना, ये नीले में जा रही है और ये बार बार हिलने के कारण ना क्रैक हो गई थी। अब इसको हमने नया थेम्मल लगा दिया। थेम्मल लगा के इसको प्रॉपर ऊपर स्लीव चढ़ा के सील्ड कर दिया। तो अब बाइक के हब मोटर में से किसी तरह की फालतू आवाज़ नहीं आ रही। तो आगे से कभी भी आपके बाइक में ऐसी कोई आवाज़ आती है तो आपने डायरेक्ट हब मोटर को नहीं खुलवाना, अपने फेज़ वायर की वायरिंग को पहले चेक करना है। और वायरिंग के इश्यू के कारण भी ये फालतू आवाज़ आ सकती है। और नए एक्सपेरिमेंट के लिए हमारे चैनल पे बने रहें। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू।